बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इंजन का स्मूथ चलना आपकी ड्राइविंग को कंफर्टेबल बनाने में अहम किरदार अदा करता है। अगर इंजन प्रॉपर और स्मूथ नहीं चलेगा तो आपको गाड़ी से रिलेटेड बहुत सारी परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है, जो आपके टाइम और जर्नी दोनों के लिए नुकसानदेह है। तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे इंजन के प्रॉपर ना चलने की वजह यानी इंजन मिसफायरिंग के बारे में। इस वीडियो में हम जानेंगे इंजन मिसफायरिंग क्या है, मिसफायरिंग की रीजन क्या है, मिसफायरिंग की वजह से गाड़ी में क्या सिम्टम जाहिर होंगे और इससे बनने वाले डाटा ट्रबल कोड्स क्या होंगे, ये सब डिटेल में डिस्कस करेंगे आज की इस वीडियो में। सबसे पहले जानते हैं इंजन मिसफायरिंग क्या है। तो एयर फ्यूल मिक्सचर का प्रॉपर तरीके से बर्न ना होने को इंजन मिसफायरिंग कहते हैं। इंजन का प्रॉपर चलना सही एयर फ्यूल रेशो पर डिपेंड करता है। तो एक्चुअल एयर फ्यूल रेशो 14.7 ग्राम हवा और 1 ग्राम फ्यूल है। अगर 14.7 निस्बत 1 के तनासुब से इंजन में हवा और फ्यूल ऐड होगा तो इंजन प्रॉपर चलेगा, और अगर इंजन में सही तनासुब से हवा और फ्यूल दाखिल नहीं होगा तो ये इंजन में नॉकिंग और मिसफायरिंग की वजह बनेंगे। तो जानते हैं इंजन मिसफायरिंग के रीजन के बारे में। नंबर 1, बैड स्पार्क प्लग्स। स्पार्क प्लग इंजन में मिसफायरिंग की बड़ी वजह है। जब एयर फ्यूल मिक्सचर को कंप्रेस किया जाता है तो कंप्रेस मिक्सचर को बर्न करने के लिए स्पार्क की जरूरत होती है। तो स्पार्क प्लग्स कंप्रेस मिक्सचर को इग्नाइट करने के लिए स्पार्क प्रोवाइड करते हैं। अगर प्रॉपर स्पार्क नहीं होगा तो इंजन में मिसफायर होगा। नंबर 2, बैड इग्निशन कॉइल्स। अगर इग्निशन कॉइल खराब होंगी तो ये इंजन में मिसफायरिंग की वजह बनेगी, क्योंकि कंप्रेस मिक्सचर को जलाने के लिए इग्निशन कॉइल हाई स्पार्क प्रोवाइड करती हैं। नंबर 3, बैड इंजेक्टर्स। फ्यूल इंजेक्टर ईसीएम की कमांड से ओपन और क्लोज होते हैं। अगर इंजेक्टर ईसीएम की कमांड से ओपन या क्लोज नहीं होंगे तो एयर फ्यूल मिक्सचर रिच या लीन होगा, तो मिक्सचर इम्प्रॉपर होने की वजह से इंजन में मिसफायरिंग होगा। नंबर 4, बैड मैफ और मैप सेंसर। मैप और मैप सेंसर ईसीएम को हवा का टेम्परेचर, विस्कोसिटी और प्रेशर बताते हैं, और ईसीएम हवा के तनासुब से फ्यूल ऐड करता है। अगर ये सेंसर खराब होंगे तो ईसीएम को हवा का प्रेशर, टेम्परेचर और विस्कोसिटी मालूम नहीं होगी और ईसीएम फ्यूल कम या ज्यादा ऐड करेगा, जो सिलेंडर में मिसफायरिंग की वजह बनेगा। नंबर 5, वैक्यूम लीक। अगर सिलेंडर में सही तनासुब से हवा दाखिल नहीं होगी तो एयर फ्यूल मिक्सचर डिस्टर्ब होगा, तो एयर फ्यूल मिक्सचर लीन होगा, यानी मिक्सचर में हवा ज्यादा और फ्यूल कम होगा, जिसकी वजह से सिलेंडर में मिसफायर होगा। नंबर 6, बैड फ्यूल पंप। फ्यूल पंप हाई प्रेशर से इंजेक्टर को फ्यूल की सप्लाई देता है। अगर फ्यूल का प्रेशर कम या ज्यादा होगा तो मिक्सचर लीन होगा या तो रिच, तो मिक्सचर इम्प्रॉपर होने की वजह से मिसफायर होगा। नंबर 7, वाल्व टैपेट का जाम होना। टैपेट वाल्व इंजन के स्टार्ट होने पर वाल्व को एग्जैक्ट टाइमिंग से ओपन और क्लोज करते हैं। अगर ये इम्प्रॉपर टाइमिंग और कम या ज्यादा वक्फे से ओपन और क्लोज होंगे तो सिलेंडर में हवा का तनासुब डिस्टर्ब होगा, जो मिसफायरिंग की वजह बनेगा। नंबर 8, वाल्व सीट का लीक होना। अगर वाल्व सीट लीक होंगी तो ये सिलेंडर में मिसफायरिंग की वजह बनेगी, क्योंकि जब मिक्सर को कंप्रेस किया जाता है तो सीट लीक होने की वजह से कंप्रेशन लीक हो जाता है। नंबर 9, लो इंजन कंप्रेशन। अगर इंजन वीक होगा यानी पिस्टन रिंग वीक होंगे तो एयर फ्यूल मिक्सचर कंप्रेस नहीं होगा, तो अगर मिक्सचर कंप्रेस नहीं होगा तो ये मिसफायरिंग की वजह बनेंगे। नंबर 10, रॉन्ग टाइमिंग। क्रैंकशाफ्ट और केमशाफ्ट दोनों टाइमिंग से कनेक्टेड होती हैं। केमशाफ्ट पिस्टन की पोजीशन के अकॉर्डिंग वाल्व को ओपन और क्लोज करती हैं। अगर टाइमिंग रॉन्ग होगी तो इंजन में मिक्सचर कंप्रेस नहीं होगा, जो मिसफायरिंग की वजह बनेगा। नंबर 11, ब्लोन हेड गैस्केट। हेड गैस्केट कंप्रेशन को मुकम्मल तौर पर सील कर देती है। अगर हेड गैस्केट जल जाएगा तो कंप्रेशन लीक होगा। नंबर 12, बैड केम और क्रैंक सेंसर। केम सेंसर ईसीएम को केम शाफ्ट की पोजीशन बताता है, जिससे ईसीएम कॉइल्स में पल्स भेजता है और सिलेंडर में स्पार्क करता है, और क्रैंक सेंसर ईसीएम को क्रैंक शाफ्ट की पोजीशन बताता है। ईसीएम इस डेटा की हेल्प से इंजेक्टर में पल्स सेंड करता है और फ्यूल ऐड करता है। अगर ये सेंसर खराब होंगे तो ना फ्यूल ऐड होगा और ना सिलेंडर में स्पार्क होगा, तो ये सेंसर मिसफायरिंग की बड़ी वजह बन सकते हैं। नंबर 13, लो ऑक्टेन फ्यूल। अगर लो ग्रेड फ्यूल होगा तो ये प्रॉपर तरीके से बर्न नहीं होगा और सिलेंडर में मिसफायर होगा। ये सब रीजन थे इंजन मिसफायरिंग के। अब जानते हैं मिसफायरिंग की वजह से गाड़ी में क्या सिम्टम जाहिर होंगे। नंबर 1, चेक इंजन लाइट का ऑन होना। नंबर 2, लो फ्यूल माइलेज। नंबर 3, पुअर इंजन पावर। नंबर 4, ब्लैक स्मोक फ्रॉम एग्जॉस्ट। इन सब सिम्टम का जाहिर होना मिसफायरिंग की वजह हो सकती है। अगर इंजन में मिसफायर होगा तो चेक इंजन ऑन होने पर ये तमाम डाटा ट्रबल कोड जाहिर होंगे। ये सब डिटेल थी इंजन मिसफायरिंग के बारे में। आई होप दैट यू विल लर्न समथिंग न्यू फ्रॉम माई वीडियो। फॉर मोर वीडियोज लाइक, कमेंट एंड सब्सक्राइब माई चैनल।